चक्कर बस। भाई इधर देखो, कौन सी जगह है ये? ये पाकिस्तान है भाई, अमेरिका नहीं है, ये पाकिस्तान है। वाओ वाओ। हाँ वहाँ जाना है, यहाँ से जाना है। हाँ जी, ये पाकिस्तान है, पाकिस्तान। ये पाकिस्तान है। अंदर जाना है। हाँ अंदर जाना है। अंदर कब जाने पड़ेंगे? अंदर जाना, कहाँ से जाना है? अंदर कहाँ से जाना है? कहाँ से जाना है अंदर? कहाँ से जाना है अंदर? उधर आगे से जाना है, आगे से। ऊपर हाँ जी। रोड पे घुसा जाता है। व्यूवर्स, इस वक्त मैं हूँ गुलबर्ग ग्रीन। आय बहीज, कहाँ हो? गुलबर्ग ग्रीन। मज़ा आ रहा है, मज़ा आ रहा है। वाओ, ये चेक करें जी गुलबर्ग। ठंड क्या आ रही है? अच्छा ठंडी हवा आ रही है। ये चेक करें ग्रीन जी, गुलबर्ग ग्रीन की। वाओ माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। भाईज